तो दोस्तों अगर आप इस तरह के रिंगटोन को अपने मोबाइल के अंदर सेट करना चाहते हैं, आप यूट्यूब पर इस तरह के रिंगटोन को सर्च करते हैं या फिर गूगल में सर्च करते हैं, लेकिन फिर भी आपको वो रिंगटोन अगर नहीं मिलता है, तो आज आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को एक ऐसा रिंगटोन ऐप बताऊंगा जिसमें आपको बहुत सारे अच्छे अच्छे रिंगटोन मिलेंगे। ये जो रिंगटोन आपने सुना है ये तो बस एक ट्रेलर है। इस रिंगटोन ऐप के अंदर आपको इतने अच्छे अच्छे रिंगटोन देखने को मिलेंगे जिसे देखकर आप चौंक जाएंगे और आप ये कहेंगे कि यार मैं किस रिंगटोन को अपने मोबाइल के अंदर सेट करूं। एक से बढ़कर एक रिंगटोन आपको इस ऐप के अंदर देखने को मिलेंगे। तो अगर आप इस कमाल के रिंगटोन ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं और अपने मोबाइल के अंदर नए नए रिंगटोन को सेट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है साहिल खान और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल टेक्नो चैंपियन। दोस्तों यदि आप जानना चाहते हैं इस ऐप के बारे में तो उससे पहले क्या कीजिए कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, जो कि बिल्कुल फ्री होता है। ये जो लाइक का बटन देखने को मिल रहा है इसके ऊपर क्लिक करके वीडियो को लाइक कर देना है और इस चैनल को सपोर्ट करना है सब्सक्राइब करके। ये जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देखने को मिल रहा है इसके ऊपर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ ही साथ इस घंटे वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट कर देना है। बस ये छोटी सी काम करने के बाद यहां पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे आकर आपको एक कमेंट कर देना है। यहां पर आपको लिखना है लेटेस्ट, जैसा कि यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको लिखना है लेटेस्ट रिंगटोन। बस आपको ये छोटे से काम कर लेना है। यहां पर आपको एक कमेंट कर देना है लेटेस्ट रिंगटोन। चलिए दोस्तों अब मैं आपको इस ऐप के बारे में बता देता हूं। तो दोस्तों इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपली करना क्या है, अभी आप जो वीडियो देख रही हैं इस वीडियो के जो टाइटल है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा और यहां पर मैं आपको इस ऐप का लिंक दे दूंगा। तो इस लिंक के ऊपर क्लिक करके आप इस ऐप को अपने फोन के अंदर डाउनलोड कर लेना, ठीक है दोस्तों। जैसे ही आप इस ऐप को अपने मोबाइल के अंदर डाउनलोड कर लेते हैं तो कुछ इस तरीके से इस ऐप को ओपन कर लेना है। जैसा कि यहां पर आप देख सकते हैं मैंने इस ऐप को अपने फोन के अंदर ओपन कर लिया है। अब यहां पर आपको काफी सारे जो है रिंगटोन देखने को मिल जाएंगे। जैसा कि यहां पर आप देख सकते हैं इस तरीके से आप नीचे आएंगे तो यहां पर आपको जो है ढेरों सारे यहां पर आपको जो है रिंगटोन देखने को मिल जाएंगे। आपको यहां पर कैटेगरी भी देखने को मिल जाता है। आप जिस भी कैटेगरी के रिंगटोन को लगाना चाहते हैं अपने मोबाइल के अंदर सेट करना चाहते हैं वो आपको यहां पर देखने को मिल जाएंगे। तो यहां पर आपको जो है ऊपर जो मतलब सबसे पहला जो ऑप्शन देखने को मिलता है यहां पर आपको काफी सारे जो है अच्छे अच्छे रिंगटोन देखने को मिल जाते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं पबजी के रिंगटोन भी यहां पर आपको मिल जाएंगे। ये देख सकते हैं यहां पर जो है पबजी का रिंगटोन आ चुका है। तो इसे भी आप जो अपने मोबाइल के अंदर सेट कर सकते हैं, जो कि काफी कमाल का है। तो अगर आप इस रिंगटोन को सेट करना चाहते हैं तो यहां पर आपको क्लिक करना है। आपको जो भी रिंगटोन पसंद आता है आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको जो है ये जो कॉल का आइकन देखने को मिल रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहां पर आपको काफी सारे जो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अगर आप इस रिंगटोन को अपने मोबाइल के अंदर डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर आप डाउनलोड करके उसे जो अपने मोबाइल के अंदर रख सकते हैं। लेकिन अगर आप इसे अपने मोबाइल के अंदर एज ए रिंगटोन सेट करना चाहते हैं तो यहां पर आपको जो है डिफॉल्ट रिंगटोन का ऑप्शन मिलेगा। आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये जो रिंगटोन होगा वो आपके मोबाइल में एज ए रिंगटोन सेट हो जाएगा। या फिर दोस्तों अगर आप अपने मोबाइल के अंदर किसी एक कॉन्टैक्ट में जो है इस रिंगटोन को लगाना चाहते हैं तो यहां पर आपको जो है यहां पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सेट कॉन्टैक्ट रिंगटोन। तो आप किसी भी एक कस्टम नंबर पर जो है इस रिंगटोन को सेट कर सकते हैं। तो ये जो ऐप है मुझे काफी अच्छा लगा है। अगर आपको नए नए रिंगटोन लगाना है तो आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि इस ऐप के अंदर आपको काफी अच्छे अच्छे रिंगटोन देखने को मिल जाते हैं जो कि आपको कहीं दूसरी जगह पे नहीं मिलता है। तो आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। और हाँ दोस्तों मैं इस ऐप का जो लिंक है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूं, आप वहां से जो है इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। गुड बाय, टेक केयर एंड बाय बाय।